हाँ कीप क्वाइट वाला चैलेंज करना है जजा ने आज भाई। 10 मिनट तक जजा बात नहीं करेगा, फुल व्लॉग के अंदर जजा बात नहीं करेगा। फिर मुझे आइसक्रीम मिलेगी जजा। मैंने बोला फिर मुझे punishment मिलेगी। मैं सब यस चलें तो अभी हम स्टार्ट करें जैसा। तो चलें जी अब हम अपना चैलेंज स्टार्ट करने लगे हैं। तो जैसा बात नहीं करनी, बात नहीं करनी जजा। नहीं तो वाटर, नहीं तो आइस वाली पनिशमेंट होगी। जजा के कपड़ों में आइस डालेंगे। अच्छा जजा कह रही थी कि उन्होंने अपने ना उनको पानी देना है प्लांट्स को। नो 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 डोंट टॉक, पनिशमेंट डोंट टॉक। 10 मिनट्स के लिए बच्चे बिल्कुल बात नहीं करेंगे भाई, ये वरना आपकी पनिशमेंट होगी। मैं बता रही हूँ जैसा वहाँ पे बाबा ने पानी डालना, बोलना नहीं है। और ये लास्ट टाइम मैंने बताया, मैं दोबारा बताऊंगी नहीं। नो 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 डोंट टीज मी। नो पनिशमेंट। अब कोई बेबी बोलेगा तो उसको पनिशमेंट मिलेगी भाई, बात सीधी सी है। नो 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 अंकल आ रही, गाड़ियां आ रही। नो नो जैसा कि 2 मिनट्स हो चुके हैं, जैसा ने 2 मिनट्स बात नहीं की। 10 मिनट्स बात नहीं करनी बस। नो टॉक चैलेंज, कीप क्वाइट चैलेंज। जैसा को अपना गार्डन बहुत पसंद है, इसीलिए कह रही हूँ वो देखे ना इसके फ्लावर्स सारे डेड हो गए हैं, तो वो सैड हो रही थी। उसने कहा मम्मा मैं इनको पहले पानी दूंगी फिर जाऊंगी। बट वो बात नहीं कर रही, लेकिन वो करना यही चाह रही थी, तो उसने किया अभी। उसी मिथिला तो बोलती हो देखे सैड हो गई, मुझे बोलने नहीं दे रहे। आइसक्रीम चैलेंज भाई, आइसक्रीम चाहिए तो बस फिर 10 मिनट्स के लिए, ठीक है ना जजा। अगर डन हो गया तो हम नेक्स्ट चलें। ओके लेट्स गो। पाइप ऑफ भाई, लुक एट मी, पाइप ऑफ। ओके गो। फॉसेट ही कह रही मैं, फॉसेट करके आऊँ, टर्न ऑफ, फॉसेट ऑफ करके आती हूँ। जैसा 4 मिनट्स आपके पूरे हो गए। 6 मिनट्स लेफ्ट। शूज को क्या करना है, क्लीन करना है। तो पानी तो आप उधर छोड़ाई हैं, चलें ले जाके पाइप लेके आए ना पहले, फिर अपने शूज को क्लीन करें। फिर जा रही है, जा रही है पाइप लेने के लिए। 4 मिनट 30 सेकंड हो गए जैजू। 4 मिनट 30 सेकंड डन हो गए जैजू आपके। नो जैसा डोंट टॉक, आप नहीं बात करोगे। जैसा इज क्लीनिंग हर फीट एंड हर शूज। जैसा आई थिंक योर प्लांट इज डेड, लुक केयरफुल। बिस्मिल्लाह। ओके इट्स डन, लुक इट्स डन नाउ। Jaza is cleaning her feet. She said, "Mama, I want to clean my feet."
10 minutes no talk, 10 minutes no talk, 5 minutes जैसा आपके 5 minutes पूरे 5 minutes 10 seconds डन। अब आपके रह गए हैं, वो देखिए मिजला ले आई अपनी ना क्रिकेट, एग्री हो क्या मुझे मारेगी देखना। लो वी सो बैड बिहेवियर जैजू, मिजू नो स्टॉप इट, आई सेड स्टॉप इट। आई थिंक जजा's वर्क इज डन। अब जजा जा रहे हैं अंदर। You learn ice cream. चले मिजला आपको तो मैं पनिशमेंट दूंगी आज ना। मिलेगी पनिशमेंट। आपने कहा मम्मा मैं आपसे चैलेंज खेलूंगी कीप क्वाइट वाला, आप कीप क्वाइट नहीं हुई, आप बोल रही हैं कब से। जैसा आपकी बस कीप क्वाइट है, जैसा को मिलेगी आइसक्रीम यामी यामी आइसक्रीम। चले जैसा टर्न ऑफ, चम पुट इट देयर, बैक। ऐसे ही बेटा खराब हो जाएंगे ना। व्हाट? हाँ पार्क, ओके। वो मुझे कह रही है मम्मा चलें पार्क, तो कम लेट्स गो, कम क्विक। ये देखे हमारा टिटकी भी है छोटा सा हमारा बच्चा। जैसू कम ऑन जैसू 6:30 6 minutes 30 seconds डन। कम ऑन लेट्स गो, डोंट टॉक। फिर से क्यों ऑन कर दिया पाइप? आपने नहीं किया खुद से हुआ है। गुड जॉब, ओके इट्स ओके, स्टॉप इट, स्टॉप हियर, जस्ट स्टॉप हियर, आई कम। ओके मामा जाके करके आता है। ओके जी पाइप बंद कर दिया मैंने। अब हम चल रहे हैं पार्क की तरफ, और जजा जो है अभी तक साइलेंस पे ही हैं, तो चलते हैं। अब देखते हैं अब जजा मुझे कोई बात करती हैं रास्ते में या नहीं करती। ओनली 3 minutes लेफ्ट। अगर जजा बात करेंगी तो जजा को आइसक्रीम मिलेगी, नहीं बात करेंगी, हाँ नहीं बात करेंगी तो मिलेगी, अगर बात करेंगी तो फिर पनिशमेंट मिलेगी। और जो पनिशमेंट मिलेगी उसमें ये होगा कि मामा ज़्यादा सी आइस लेंगी और जजा के ऊपर डाल देंगी, और फिर जजा बच भी नहीं पाएगा। ओके जैजू? ओके ओके 7 minutes and 40 seconds। हम जा रहे हैं पार्क की तरफ प्लस शॉप की तरफ। मिजला स्टॉप, व्हाट आर यू सेइंग मिजला? फ्लावर बन हो गया, लुक एट मी। ओके डन। जैजू ने अभी तक कोई बात नहीं की, जैसा अभी तक चुप है। आई थिंक जैसा विन कर जाएगा आज, मुझे लग रहा है जैसा आज विन करेगा। मिजला को तो आज पनिशमेंट मिलनी है मुझे लगता है। अच्छा चले कम आउट ना। अच्छा कम ओनली 1 minute लेफ्ट जैजू, ओनली 1 minute लेफ्ट। जैसा आपने कर लिया आई थिंक 1 minute लेफ्ट। जैसा से मैंने बोला ओनली 10 minutes, जैसा बात नहीं करेगा। ये जैसा का आज का चैलेंज था ना। ठीक है आप तो आ जाए ना। मिजला पेंट हो रहे, जी लाइक द पेंट? और सेम पेंट तो हमारे घर में भी हुआ है ना। जैसा कह रहा है ये मामा पेंट हो रहा है। जैसा से आप बात कर लें, लेकिन वो आंसर नहीं कर सकती ना, वो बस आपको ऐसे बताएगी, ऐसे साइन से बताएगी। चलें जैसा थोड़ा सा टाइम रह गया, लेट्स गो। ओनली जैसा ओनली 15 सेकंड लेफ्ट। जैसा 15 सेकंड लेफ्ट ओनली। जैसा 15। जैसा कहाँ जा रही हैं? पार्क। जैसा किससे मिलने जा रही है पार्क? जैसा को बुलाने की कोशिश करें, किससे मिलने जा रही पार्क?
फ्रेंड से मिलने जा रही हैं? ओए जज़ा पक्की जज़ा बोल नहीं रही। अच्छा जज़ा मुझे बताएं, आपके फ्रेंड्स के नाम बता सकती हैं? बोल नहीं रही हूँ, कर रही है। अच्छा चले चले सही है। अच्छा मुझे बताएं, आपकी फ्रेंड्स की पार्टी है? बोल नहीं रही। अच्छा इतनी पक्की। अच्छा चलिए जैसा आपका टाइम जो है ना आप हो गया, और आप जो है ना वो विन कर गई हैं, आपका चैलेंज आप विन कर गई हैं, ठीक है। जैसा ने चैलेंज विन कर लिया, आप जैसा बोल सकती हैं, बोले यूहू। कैसा लगा चुप रह के जैसा 10 मिनट्स? मजा आ गया, अच्छा लगा। चले भाई जज़ा तो भाई अपना चैलेंज विन कर गई, तो अब हम ऐसे करेंगे, यस हम जज़ा को आइसक्रीम लेके देंगे और जो है वो आप सबको भी दिखाएंगे, और उसके बाद हम अपना ब्लॉग को एंड करेंगे। तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ब्लॉग आज का कैसा लगा, और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें, और देखते रहिए मी जज़ा। और हाँ मैं दिखाती हूँ आपको भी जज़ा को आइसक्रीम जब लेके दूंगी, और दिखाऊंगी आपको कि जज़ा ने आइसक्रीम ली कौन सी ली। तो चलें जी चलते हैं शॉप पे। A few moments later. ओके फ्रेंड्स ये देखें जी, जाजू ने आइसक्रीम ले ली हीको वाली। कौन सी है जज़ा ये? अच्छा वो वाली। मम्मी खोलो ना। ओपन। चलो यम्मी। ये जाजू की ये वाली आइसक्रीम आ गई। ओके जाजू ने आइसक्रीम भी ले ली, जाजू ने चिप्स भी ले लिए। आई थिंक जाजू ने जीजी भी ज़्यादा सी ले ली है ना जाजू? तो में जीजी हाँ जूसेस भी ले ली कुछ। हाँ चले ठीक है गाइस, ये थी जज़ा की जज़ा ने जो विन किया था उसके लिए ट्रीट्स। तो फिर अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तो जब तक देखते रहिए मी जज़ा। ओके जज़ा, कीप वॉचिंग मी जज़ा। अल्लाह हाफिज़।